हाय फ्रेंड्स, होप यू आर फाइन। वेलकम टू द टेक एंड पीपल ट्राइब चैनल। मेरा नाम है हिमालय। मैं आप लोगों से आज बात करने वाला हूँ XPG InfraX K20 कीबोर्ड के बारे में। वेल, एक मिड रेंज का कीबोर्ड है जो कि एक मैकेनिकल कीबोर्ड है। इसके अंदर जो स्विचेस यूज़ करें हैं वो केल ब्लू स्विचेस हैं, और इसका जो कंपटीशन में जो दूसरा कीबोर्ड आता है इसी की तरह का प्रीमियम बिल्ड क्वालिटी और सॉलिड परफॉर्मेंस के साथ, वो रेड गियर का कैमलियन है, लेकिन उसकी जो प्राइसिंग है वो जस्ट इससे आधी है। तो इस वीडियो में मैं आपको यही बताऊंगा कि अगर आप K20 अगर प्रेफर करते हो देन व्हाट इज़ द रीज़न बिहाइंड दैट। अगर आप लोगों को रेड गियर कैमलियन की वीडियो देखनी हो, उसका लिंक जो है मैंने डिस्क्रिप्शन में देख रखा है। तो चलिए फिर हम इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। हाँ तो दोस्तों, अगर इस कीबोर्ड के हम ब्रांड की बात करें तो ये अडाटा की तरफ से XPG की तरफ से आता है। XPG स्टैंड करता है एक्सट्रीम परफॉर्मेंस गियर के लिए। अब जो XPG है वो अडाटा का ही एक पार्ट है, जैसे एलियनवेयर डेल का पार्ट है, और लीजियन जो है गेमिंग सीरीज जो है वो लेनोवो का पार्ट है, और जो जेनोवा सीरीज़ है वो गैलेक्स का पार्ट है। तो इसी तरीके से जो उनकी मदर कंपनीज है वो अलग है, लेकिन जो ये वाला पार्ट है XPG, ये स्पेशली गेमिंग के लिए उन लोगों ने डिज़ाइन करा है। और इन्होंने हाल फिलहाल ही अपना जेनिया नाम का एक लैपटॉप भी लॉन्च करा है मार्केट में। और वहीं हम इसके दूसरे पॉइंट की तरफ बढ़े। अब दोस्तों, जो इसका मेन हिस्सा है कीबोर्ड का वो है इसकी कीज़। तो जिसके अंदर जो कीज़ दे रखी हैं वो केल ब्लू मैकेनिकल स्विचेस हैं। इसका मतलब आपको क्लिक साउंड मिलेगी स्मूथ टाइप की, प्लस आपको एक बम्प मिलेगा। अगर आप उनका कंपेरिजन चेरियमएक्स से करना चाहते हो, अगर आपके दिमाग में कन्फ्यूजन है थोड़ा, तो डिफरेंस ये इतना ही है जितना कि पल्सर 150 बाइक और पल्सर 180 बाइक के अंदर होता है। फ़र्क इतना है कि जो क्लिक साउंड है केल ब्लू स्विचेस के अंदर वो थोड़ी सॉफ्ट आती है, उसके अंदर पिच इतनी हाई नहीं है, और जो उसका बम्प है वो भी हल्का सा लो है विद रेस्पेक्ट टू चेरियमएक्स ब्लू स्विचेस। अब दोस्तों मैं बात करूँ इसके कीबोर्ड की कि आपको ये क्यों लेना चाहिए। तो इसके अंदर जो बिल्ड मटेरियल जो सेलेक्ट करा गया है वो प्रीमियम क्वालिटी का है। इसकी जो फिनिशिंग है वो एकदम टॉप नॉच लेवल की है, और इसके अंदर जो डिज़ाइन और जो इसके एस्थेटिक्स हैं वो एकदम आपके माहौल में घुलने मिलने के लिए हैं। ये बिल्कुल भी आउट ऑफ द फॉर्म नहीं जाता है कीबोर्ड। इसके अंदर हाई क्वालिटी स्मूथ की कैप्स आपको मिलेंगे, और वहीं आप अगर रेड गियर कैमलिन की बात करोगे तो उसके अंदर आपको बहुत ही ज़्यादा टफ और हार्ड प्लास्टिक के देखने को की कैप्स मिलते हैं। और ये फुल प्रोफेशनल है, और इसके जो लुक्स हैं वो बहुत ही ज़्यादा सटल है। दोस्तों, अगर ये कीबोर्ड महंगा है तो इसकी एक और ख़ास बात कीबोर्ड की ये भी है कि जब आप कीज़ को जोर से प्रेस करोगे तो जो इसका स्मैशिंग साउंड है की कैप्स की इसके बॉटम के साथ, तो वो जो क्लिक साउंड है उसे डोमिनेट नहीं करती। इसके अंदर जो लाइटनिंग इफेक्ट आपको मिलते हैं वो बहुत ही लिमिटेड मिलते हैं, और आपको 9 ब्राइटनेस लेवल्स मिलते हैं उन्हें कंट्रोल करने के लिए। उसके अंदर अगर मैं 8GB की बात करूँ तो उसके अंदर जो RGB इन लोगों ने दे रखी है वो एक सूडो RGB है, या फिर आप कह सकते हैं रेनबो RGB टर्म मार्केट में उसके लिए यूज़ होता है। कहने का मतलब ये है जो इसकी हर एक रो है वो रो के पास एक स्पेशल अपना लाइट कलर है जिसको कि आप बदल नहीं सकते। बस उसके अंदर एनिमेशन हो सकता है बार बार उसे बुझा के, या कि रिपल फैक्टर, या फिर ड्रो चेंजिंग, या फिर रेनबो टाइप से कुछ आप कर सकते हो। लेकिन जो भी है इसके अंदर लाइटिंग एनिमेशंस आपको मिलेंगे वो सारे के सारे रो वाइज हैं। अगर दोस्तों की फ़ॉन्ट्स की बात करें तो दे आर जस्ट लवेबल और यूनिफॉर्मली वो ब्राइट हैं, बहुत ही अच्छी तरीके से एक्सेप्ट पेज अप एंड पेज डाउन, जो कि आपकी वैसी हैं जहाँ पे भी आपको लंबा एक वर्ड देखने को मिलता है, जैसे पेज अप, होम, बैक स्पेस एंड डिलीट। तो वहाँ पे थोड़ा जो लाइटनिंग है वो कम है। वो इस वजह से है क्योंकि जो ये कीज़ हैं हमारी के ब्लू की तरफ से, इसके अंदर आपको कोई LED के ऊपर डिफ्यूज़र नहीं मिलता है, जिसकी वजह से जो आपका LED के जस्ट ऊपर वाला फॉन्ट है वो तो बहुत ही अच्छी तरह यूनिफॉर्मली ब्राइट होता है, लेकिन बाकी जो साइड में जो फॉन्ट्स होते हैं वो हल्के हल्के ब्लैकिश होने शुरू हो जाते हैं। और वहीं बात की अगर LEDs की कर रहे हैं तो इसके अंदर एक और बात गौर करने वाली ये है, जो इसकी ग्रीन LED है वो बहुत ही ज़्यादा ब्राइट है, अप टू 3 टाइम्स विद रेस्पेक्ट टू अदर कीज़। और जो इसकी ऑरेंज जो लाइट है वो सबसे लीस्ट इसकी ब्राइट है। आप अगर जब इसे चलाओगे तो आपको ये थोड़ा सा और लगेगा, क्योंकि जो ग्रीन कलर आता है वो एकदम कीबोर्ड के बीच की रो में आता है, और बहुत ही ज़्यादा वो ब्राइट है अपनी सराउंडिंग कीज़ के साथ में। वहीं मैं दोस्तों अगर बात करूँ इसकी इंडिकेटर लाइट्स की, जो इंडिकेटर जो इसकी लाइट्स हैं वो सिर्फ ब्लू कलर्स में जलती हैं, जैसे कि आपका कैप्स लॉक, नम लॉक्स और स्क्रॉल वगैरह के लिए। बाकी सारी
चीज़ें इसके अंदर ऐसी हैं, और जहाँ पे आपको इंडिकेटर लाइट्स मिलती हैं उसके जस्ट ऊपर आपको एक लोगो भी देखने को मिलता है मेटल का, बहुत प्यारा सा। अब दोस्तों मैं इसके मीडिया कंट्रोल्स की बात करूँ तो इसके अंदर आपको डेडिकेटेड कोई भी मीडिया कीज़ नहीं मिलती हैं। बस आपको जो इसके अंदर मिलेंगी वो आपको वॉल्यूम कीज़ और मीडिया कीज़ मिलेंगी, जिन्हें आप फंक्शंस कीज़ के साथ मिला के यूज़ कर सकते हो। और वहीं हम बात करें इसकी इंडिपेंडेंट कीज़ की, तो इसके अंदर 3 इंडिपेंडेंट कीज़ आपको मिलती हैं कीबोर्ड के अंदर। जो एक की है वो लाइट के मोड चेंज करने की, और बाकी जो 2 कीज़ हैं वो ब्राइटनेस को अप और डाउन करने के लिए इस कीबोर्ड में दे रखी हैं। वो उनकी जो लोकेशन है जस्ट आपकी जो होम बटन होता है उसके ऊपर है। वहीं दोस्तों इसकी ब्रांडिंग की बात करें तो वो चेरी ऑन द टॉप है, बिकॉज इन्होंने छोटे छोटे टच दे रखे हैं, जैसे कि विंडोज़ की की पे स्पेस बार की पे वहाँ पे आपको लोगो देखने को मिलेगा विंडोज़ की पे XPG का, और XPG की आपको जो नेम ब्रांडिंग है वो देखने को मिलेगी स्पेस बार पे, और उसके लिए आपको राइट हैंड साइड के अपर कॉर्नर पे आपको देखने को मिलेगा मेटल का लोगो। और वहीं दोस्तों पिछले हिस्से की बात करें तो पिछला हिस्सा जो इस कीबोर्ड का बना हुआ है वो बहुत ही हाई क्वालिटी प्लास्टिक से बना हुआ है। उसके अंदर आपको ब्रूस्ड लाइंस मिलेंगी, लेफ्ट साइड में वो वर्टिकल दे रखी हैं, और जो बीच का हिस्सा है कीबोर्ड का मेजर 60% लगभग, उसके अंदर आपको वो हॉरिजॉन्टल मिलेंगी लाइंस, जैसा कि आप वीडियो में देख पा रहे हो। अगर आप उनके ऊपर कुछ स्क्रैच करोगे तो कुछ इस तरह की आवाज़ आती है, और इस तरह की प्लास्टिक हो सकता है आपने पहले भी देखी हो, ये वाली जो प्लास्टिक होती है स्क्रैच रेसिस्टेंट होती है एक हद तक। और वहीं मैं बात करूँ इसके रबर फीड्स की तो वो काफ़ी मोटे हैं। और वहीं हम स्टैंड की बात करें इसके अंदर तो आपको इसको सिंगल एंगल आपको स्टैंड मिलेगा, और अच्छी बात उस स्टैंड की ये है आपको उसके अंदर कोई भी कंप्रोमाइज़ देखने को नहीं मिलेगा बिल्ड क्वालिटी में। और साथ में अगर आपका कांच का सरफेस है या फिर वुड का सरफेस है तो आपको स्टैंड के नीचे रबर पैड्स भी लगे हुए मिलेंगे, जिसकी वजह से आपका जो कीबोर्ड है वो इधर उधर नहीं जाएगा। और वहीं मैं बात करूं दोस्तों इसके USB पोर्ट की, तो USB पोर्ट जो इसका है वो बहुत ही प्यारा है, क्योंकि जो स्मॉल USB पोर्ट्स होते हैं वो आपके अगर आप लैपटॉप में कीबोर्ड को यूज़ करते हो तो बहुत ही जल्दी वो उससे मैच खा जाते हैं। जो उनका साइज़ है वो ओवल लुक नहीं होता है, और अगर आप यूज़ कर रहे हो ना PC में तो फिर तो कोई दिक्कत ही नहीं है, क्योंकि पोर्ट्स आपके सारे के सारे पीछे की तरफ होते हैं। अब दोस्तों इसको ख़रीदने का जो सबसे बड़ा रीज़न है कीबोर्ड का वो यही है, आपको एक प्रीमियम बिल्ड क्वालिटी मिलेगी, और जिसको मटेरियल यूज़ हुए हैं बनाने में वो बहुत ही ज़्यादा ड्यूरेबल और हाई क्वालिटी के हैं। और जो अडाटा जो कि ब्रांड है वो इंटरनेशनल ब्रांड है, जो कि एक्सट्रीम गियर परफॉर्मेंस के लिए जाना जाता है। जो इसका XPG ब्रांड है, इसके अंदर आपको जो स्विचेस देखने को मिलेंगे वो केल स्विचेस मिलेंगे। अब केल स्विचेस को आप ये मत समझना कि वो चाइना की तरफ से हैं तो वो लो क्वालिटी के होंगे, उनकी वो भी वर्ल्ड में रिनोन हैं। जैसे कि एक एसर का कीबोर्ड आता है, एसर प्रीडेटर का, वो काफ़ी महंगा है, 14,000 रुपये इसकी कीमत है लगभग। तो उसके अंदर भी कंपनीज ने केल स्विचेस यूज़ कर रखे हैं, और कई सारे ब्रांड्स ऐसे हैं जो 8-9 हज़ार रुपये में भी केल स्विचेस को यूज़ करते हैं, क्योंकि जो उनकी परफॉर्मेंस है वो एज इट इज़ है, और जो आपको एक्सपीरियंस मिलता है इन्हें चलाने का वो इक्विवेलेंट है चेरी MX ब्लूज से। वहीं आप अगर चेरी MX ब्लूज लेने की सोच रहे हो तो आपको जो लाइटनिंग मिलेगी वो 6,000 रुपये में मिलेगी। जेनोवा का एक कीबोर्ड आता है गैलेक्स जेनोवा करके, तो उसके अंदर आपको वो लाइटिंग देखने को मिल सकती है। अगर आप विदाउट लाइटिंग लेना चाहते हो तो आपको mdcomputers.in पर कीबोर्ड मिल सकता है कूलर मास्टर का 4,500 रुपये के लगभग में चेरी MX की के साथ। अब दोस्तों इस कीबोर्ड की कुछ ऐसी बातें हैं जो मुझे बिल्कुल भी पसंद आई, उन बातों को आपके साथ मैं शेयर करना चाहूँगा। पहली जो बात है, इसके अंदर आपको कोई भी की कैप पुलर नहीं मिलेगा बॉक्स के अंदर, जो कि एक बहुत ही ख़राब बात मुझे लगी। और दूसरी बात यह है कि इसके अंदर आपको कोई भी गेम लाइट इफेक्ट्स नहीं मिलते हैं, जैसे कि आपको रेड गियर कैमिलियन के अंदर मिलते हैं। जो भी आप FPS वगैरह गेम खेलते हो तो वो कीज़ हैं आपकी लाइट अप हो जाएंगी, तो ऐसा कैमिलियन के अंदर आता है। बट XPG K20 के अंदर ऐसा कोई भी फंक्शन नहीं है। इसके अंदर आपको कन्वेंशनल जो एनिमेशन है लाइट्स का, फैंसी लाइट्स का, वो मिलता है। और वहीं जो मेटल लोगो इन्होंने दे रखा है राइट हैंड अपर साइड पे, अगर आप उसको ज़्यादा तेज़ी से रफ करोगे तो उसके एजेस का जो पेंट है वो उखड़ने लगता है। और दोस्तों वहीं हम अगर प्योर ब्लैक मेटल डेक की बात करें तो वो आप अगर आप उस पर गंदे हाथ लगाओगे तो वो फिंगरप्रिंट मैग्नेट की तरह काम करेगा, इसलिए आपको उसको थोड़ा सावधानी से साफ रखना पड़ेगा। और दोस्तों इसके अंदर आपको कोई भी शॉर्टकट कीज़ नहीं मिलती है क्रोम खोलने के लिए, माई PC खोलने के लिए, मेल खोलने के लिए, या फिर कैलकुलेटर खोलने के लिए। और ये फंक्शंस भी आपको रेड गियर कैमिलियन में मिलते हैं। तो वो जो कीबोर्ड है वो इससे आधी कीमत का है, लेकिन उसकी जो फंक्शनलिटी है वो इससे काफ़ी ज़्यादा है। और वहीं दोस्तों मैं इसकी परफॉर्मेंस की बात करूँ तो इसके जो पोलिंग रेट है वो 500 हर्ट्ज़ का ही है बस, तो जिसकी वजह से मुझे इसकी जो स्पीड है वो थोड़ी सी स्लो लगी विद रेस्पेक्ट टू कैमिलियन। और दोस्तों अगर मैं बात करूँ जो इसकी जो सबसे ख़राब बात मुझे कीबोर्ड की लगी वो यही थी कि इसके अंदर आपको जो लाइट्स मिलती हैं उसके उनकी जो लाइट्स हैं वो फिक्स्ड हैं, उनके आप कलर चेंज नहीं कर सकते हो, सिर्फ आप एनिमेशन करते हो। तो ये थोड़ा सा अटपटा ज़रूर लगता है कि इतना महंगा कीबोर्ड लेने के बावजूद आपको
काफ़ी सारी चीज़ें इस कीबोर्ड से छोड़नी पड़ती हैं, क्योंकि ये बस प्रीमियम बिल्ड मटेरियल इन लोगों ने यूज़ करा है। तो कंपनी को शायद अगले मॉडल में अपग्रेड होने के बाद इन सारी चीज़ों पर ध्यान रखना चाहिए, क्योंकि इसके मुकाबले में जो रेड गियर कैमलियन है वो काफ़ी पीछे छोड़ देता है अगर आप परफॉर्मेंस और फंक्शंस की बात करो तो। हाँ तो दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आई हो आप वीडियो को लाइक कर सकते हैं, अगर आपको वीडियो पसंद नहीं आई तो आप वीडियो को डिसलाइक कर सकते हैं और हमें कमेंट में बता सकते हैं कि आपको वीडियो में क्या पसंद नहीं आया है। ये जो चैनल है पूरी तरीके से डेडिकेटेड है पीसी परफॉर्मेंस और टेक्नोलॉजी के लिए। तो दोस्तों फिर मैं आपसे मिलता रहूँगा, आप चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। थैंक यू, हैव अ नाइस डे।